जो भाई भी कैटल फार्मिंग करना चाहते हैं, गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, बकरियां पालना चाहते हैं, चाहे घरों में पालना चाहते हैं, घर की छत पे रखना चाहते हैं, जिनको शौक है ये काम करने का, मैं सिर्फ उनको यही बात कहूँगा कि भाई पहले आप सीखें फिर काम शुरू करें। आजकल सोशल मीडिया देख के, जब सोशल मीडिया आप देखते हैं उस पर लोग तरह तरह की बातें करते हैं, आपको लालच देते हैं कि यार करोड़ों कमा लिया, इसने 10 बकरियां ली थी, इसकी 100 हो गई हैं, इसने 10 बकरियां ली थी, उन्होंने 20 बच्चे दे दिए हैं, 20 के 40 हो गए हैं, 40 के 60 हो गए हैं, इसने करोड़ों कमा लिया, इसने लाखों कमा लिए हैं। भाई ये सब बातें फ्रॉड हैं, ये सिर्फ आप लोगों को चूना लगाने के लिए की जाती हैं कि आप लोग उनसे बकरियां खरीदें। जब आप बकरियां खरीद लेते हैं उसके बाद आपको काम करना नहीं आता, आपको पता नहीं होता कि इसकी बीमारियों के बारे में, आपको पता नहीं होता कि इसको खिलाना पिलाना क्या है, आप लेके आते हैं बकरियां छत पे रख लेते हैं 5, 4, 10 जितनी भी हैं, बाद में वो मरना शुरू हो जाती हैं, बच्चे गिराने लग जाती हैं, बच्चे सही नशोनुमा नहीं करते, काफ़ी चीज़ें हैं जो इसके अंदर, बहुत किस्म की बीमारियां, हर चीज़ें, बहुत कुछ है। जब आपको उसके बारे में मालूम ही नहीं होगा, आपको उसके बारे में मालूमात नहीं होंगी, आपको फार्मिंग आती नहीं होगी, आपको कुछ करना नहीं आता होगा, तो आप कैसे काम कर लेंगे? फिर आपको नुकसान ही है ना। तो इसका सबसे बेहतरीन हल है पहले आप किसी अच्छे बंदे से, किसी एक्सपर्ट बंदे से फार्मिंग सीखें, उससे पूछें कि भाई कैसे होगा, क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, कैसे मैंने काम करना है, कैसे करना है, कब करना है, और इसकी क्या क्या चीज़ें हैं, इसमें मेरा कितना खर्चा आएगा, मेरे कितने पैसे लगेंगे, मैं घर की छत पे पाल सकता हूँ, नहीं पाल सकता, ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। उसके बाद फार्मिंग करें, ना कि आजकल के लोगों के पीछे लग के आप अपना नुकसान करें।